हो बाप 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 रे बाप। गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं बारिश पूरा पानी भर चुका है गाइस। भाई साहब देख सकते हो गाड़ी पूरा आधा भर चुका है। भाई साहब समझ ही नहीं आ रहा है कि अभी कैसे अभी गाड़ी निकाल रहे हैं हम लोग आराम धीरे धीरे। भाई साहब तो गाइस देख सकते हो देखो सामने उधर तक पूरा पानी भरा है, देख सकते हो पूरा पानी। और पैर देखो आधा मेरा डूब रहा है गाइस। भाई साहब बहुत ही खतरनाक सीन है गाइस आज का। और प्लीज़ गाइस कल की वीडियो मैंने पोस्ट की तो प्लीज़ उसको देखना मत भूलना। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।